अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अक्सर दोस्त, अक्सर पेशेंट हमसे ये सवाल पूछते हैं, डॉक्टर साहब आप हमें बताएं कि हमारे नी जॉइंट में जो आवाज प्रोड्यूस होती है ड्यूरिंग मूवमेंट, जब कोई हम नमाज पढ़ रहे हों, जब हम हमें वॉक कर रहे हों, जब हम किसी जगह से खड़े हों तो एक आवाज आती है कड़ कड़ की या एक पटाखों की आवाज आती है। क्या ये नॉर्मल है? क्या इसमें हमें कोई परेशान होने की जरूरत है? तो इसके बारे में जो मिथ्स हैं इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ जी। ये जो साउंड है ये नॉर्मली पॉप अप साउंड होता है, नी क्रेपिटस बोलते हैं। इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है तब तक जब तक ये आवाज के साथ आपके किसी जगह उस जगह पे दर्द का एहसास ना हो, तब तक आपको किसी किस्म की कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये एक नॉर्मल फिनोमिना है, नॉर्मल एक साउंड है। ये क्यों होता है इसमें? इसलिए ये होता है जी, जब जॉइंट जो होता है स्नेविल जॉइंट या नी जॉइंट, ये बॉडी में ऐसे जॉइंट जो स्नेविल जॉइंट होते हैं उनमें फ्लूइड भी होता है। जो फ्लूइड होता है वो वहां पे एयर बबल्स बनते हैं। एयर बबल्स जब वहां पे एयर बबल्स बनते हैं तो वहां पे जब हम मूवमेंट प्रोड्यूस करते हैं या कोई मूवमेंट करते हैं, प्रेशर अप्लाई करते हैं तो वहां फोर्स लगती है। फोर्स लगने की वजह से तो वहां पे वो जो बबल है वो अपने आप को पॉप अप करता है, वो पॉप अप होता है ड्यू टू फोर्स, तो उसकी वजह से आपको वहां पे आवाज प्रोड्यूस होती है। अब मैं इसको 3 कैटेगरी में डिवाइड करता हूँ जी। एक होता है जी पॉप अप साउंड होता है जो एक नॉर्मल फिनोमिना है। एक होता है जी ग्राइंडिंग साउंड आता है, एक क्रशिंग साउंड आता है, ग्राइंडिंग एंड क्रशिंग साउंड आता है। ये नॉर्मल नहीं है, ये एटिपिकल साउंड हो सकता है। एटिपिकल साउंड किसी चीज का आपस में रगड़ खाने से आवाज आती है। वो बेशक हड्डी हड्डी से रगड़ खाए, ड्यू टू स्पेस उसका कम होने की वजह से आपकी अपर थाई की लेग और लोअर थाई की लेग आपस में जब उनका खला कम होता है तो वो रगड़ खाती है मूवमेंट के दरमियान, तो वहां पेन होती है। तो वो एक नॉर्मल साउंड नहीं है, वो एटिपिकल साउंड होगा, वो क्रैकिंग साउंड होगा, वो क्रशिंग साउंड होगा, वो ग्राइंडिंग साउंड हो सकता है। उसके ऊपर एक चपनी होती है हमारे नी जॉइंट की, अगर वो अपनी मूवमेंट के दौरान किसी जगह आपकी नोक पे रगड़ खाए तो वहां पे भी एक क्रशिंग साउंड प्रोड्यूस होता है, ग्राइंडिंग साउंड प्रोड्यूस होता है। वो भी एक नॉर्मल साउंड नहीं है, उसमें भी पेन आएगी आपको। अगर आपको ऐसी कोई पेन है तो आप जरूर किसी डॉक्टर से कंसल्ट करें, किसी ऑर्थोपेडिक से कंसल्ट करें, फिजियोथेरेपी से कंसल्ट करें और कोशिश करके इसके ऊपर जो स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज है उसको परफॉर्म करें, क्योंकि जो स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज है वो वहां पे प्रेशर कम करती हैं और उस जगह की स्ट्रेंथनिंग करती है और अपने आप को बिल्ड अप करती है, रिहेबिलिटेशन में हेल्पफुल करती है। तो अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा।